क्या हाल है दोस्तों। आज की वीडियो थोड़ी अलग होने वाली है क्योंकि आज जो हम पीसी बिल्ड करेंगे ना, वो मेरे ख्याल से सबसे सस्ता पीसी होगा जिसका बजट लगभग 4 से 5 हज़ार रुपये रहने वाला है। अब मैं बता दूं आपको मैं ऐसा पीसी बना क्यों रहा हूँ। तो यार कुछ दिन पहले मेरे दोस्त आया, मुझसे कहा कि भाई मुझे एक पीसी बनवाना है और उसका बजट 4-5 हज़ार रुपये था। तो यार ऑब्वियसली बात है 4-5 हज़ार रुपये में नया पीसी तो नहीं बन पाएगा। तो हम यहाँ पर सारे पार्ट यूज़ इस्तेमाल करेंगे, मीन्स सेकेंड हैंड। और इन्हीं सारे पार्टों को हम खरीदेंगे OLX से। और मैं आपको बता दूं जो पीसी रहने वाला है गेमिंग पीसी नहीं रहेगा। आप इस पे गेमिंग नहीं कर सकते, लेकिन बेसिक काम कर सकते हो, जैसे मूवी वूवी देखना, अपना डाटा स्टोर करना या फिर छोटा मोटा ऑफिस वर्क। तो ऐसा कुछ काम होने वाला है। तो जिन लोगों को मतलब बेसिक काम करने होते हैं, जैसे बहुत से लोगों का शौक होता है मूवी या वेब सीरीज़ देखना या फिर छोटी मोटी चीज़ें करना, टाइपिंग सीखना, तो यार उन चीज़ों के लिए बहुत अच्छा रहेगा पीसी। लेकिन गेमिंग के लिए तो मुश्किल है क्योंकि इसका हार्डवेयर रहेगा ना, वो काफ़ी हल्का रहेगा हार्डवेयर, वो गेमिंग नहीं करा पाएगा, लेकिन बाकी चीज़ अच्छे से हो जाएगी। तो बस आज की ये पूरी वीडियो इसी के चारों तरफ घूमेगी। हम एक पीसी बिल्ड के सारे पार्ट खरीदेंगे, आपको दिखाऊंगा और बिल्ड करूंगा। तो ये वीडियो मैंने 2 पार्ट में डिवाइड कर दी है। पहले मैं आपको सारे पार्टों से इंट्रोड्यूस कराऊंगा, कौन कौन सा पार्ट कहाँ कहाँ पर मैंने इस्तेमाल करा है, कौन कौन सा पार्ट लिया है और क्या क्या उनकी प्राइस रही है। और दूसरे में पूरा पीसी बिल्ड करके दिखाऊंगा। करते स्टार्ट। तो जैसा आपने देखा यहाँ पर हमारे सारे कंपोनेंट हो ही गए और यहाँ पर प्राइस लगभग बैठी है 4100 रुपये, मीन्स 4100 रुपये। और अब बारी है पीसी बिल्ड करने की। तो चलिए करते पूरा पीसी बिल्ड।
यहाँ पर मैंने आपको सारे कंपोनेंट भी बता दिए और पीसी बिल्ट भी कर लिया। जो लोग ऐसा पीसी बनाना चाहते हैं और उन्हें कोई दिक्कत आए तो कमेंट में आप ज़रूर लिख देना, क्योंकि मैं कमेंट के ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। जब तक के लिए धन्यवाद।